अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अगर आपकी गाड़ी भी झटके मार रही है, रास्ते में चलते चलते यूरो है या कार्बोरेटर वाली गाड़ी है, तो इस तरह से आप अपनी प्लग वायर्स चेक कर सकते हैं। ये प्लग वायर देखें शॉर्ट हो रही है, इसका करंट शॉर्ट हो रहा है, तभी गाड़ी झटके मारती है और मिसिंग करती है, और फ्यूल एवरेज भी बहुत ज़्यादा होती है गाड़ी की इस तरह से। तो ये एक फ़ॉल्ट होता है, ये जल्दी जल्दी से आपको पता नहीं चलता। ये देखें ये स्पार्क कर रहा है, तो इस तरह से आपने प्लास की मदद से तार को पकड़ के बाहर निकालना और इसको मिसिंग चेक करनी है और ये शॉर्टेज चेक करनी है। अच्छा, अगर आपके पास तो पैसे हैं तो आप वायर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप इमरजेंसी में ऐसी जगह में जहाँ पर वायर अवेलेबल नहीं है तो फिर आपने क्या करना है, तो आपको मैं आगे तरीका बताता हूँ, वीडियो में देखना।